दोस्तों, बहुत सारे चूहे पकड़ने का यह है देसी जुगाड़। बोतल में चूहे, सारे चूहे अपने आप घुस जाएंगे। इस बोतल में थोड़ी से गेहूं के दाने डाल देते हैं जो कि सूखते हुए सारे बोतल में धीरे धीरे कर पहुंच जाएंगे और एक दूसरे के पीछे धीरे धीरे चलते हुए थोड़ी ही देर में सारे चूहे बोतल में घुस जाएंगे, जो कि पिंजरे में तो काफी टाइम लग जाता। इसीलिए इस देसी जुगाड़ में काफी सारे चूहे एक साथ धीरे धीरे करके आ जाते हैं। तो दोस्तों, आपके भी घर पर जाता चूहे हो चुके हैं तो ऐसा जुगाड़ बनाकर आप भी चूहे पकड़ सकते हैं।